यंग जुगाड़ू में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे डू स्पीकर का रियल साउंड टेस्ट। दोनों स्पीकर को बजते हुए देखिए और एंड में कमेंट करके बताएं कौन सा स्पीकर का साउंड आपको सबसे ज्यादा पसंद आया। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बजाते हैं 3 इंच स्पीकर। ध्यान से सुनिए इसका साउंड। अब आता है टीवी स्पीकर। इसमें भी आपको साउंड का अलग ही मजा आएगा। लाइक करो, सब्सक्राइब करो और मिलते हैं अगले वीडियो में।